लॉस ही लॉस, मडगार्ड भी गया। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल यूसुम तुलियो फैमिली। कैसे हो कमेंट करके जरूर बताना। और मैं आज जा रहा हूँ अपनी G900 पे बर्नआउट मारने को, क्योंकि ना आप लोग काफ़ी दिनों से बोल रहे थे भैया जब भी टायर चेंज करना तो बर्नआउट मारना। तो मैं टायर मंगवा लिया हूँ, तो आप लोग टायर देखो एंड ये इसका पैकिंग देखो कितना मस्त लग रहा है। और इसके अंदर है टायर जो काफ़ी मस्त लग रहा है एंड प्रॉड देख रहे हो कितना मस्त है। तो अभी मैं इसको अपनी G900 पे लगाऊंगा बर्नआउट मार के। तो अभी चलते हैं यहाँ से। और ये था वो जो टायर दिख रहा होगा, ये देखो, तो इसका पैकिंग था कुछ ऐसा। तो गाइस देख सकते हो अभी मैं अपनी टायर को कमर में लगा के जा रहा हूँ, क्योंकि यार ना मैं फ्रेंड को कॉल किया था तो फ़ोन उसका स्विच ऑफ आ रहा है। तो यार कब तक मैं उसका वेट करता, तो मैं सोचा कि ना क्यों ना इसको कमर में लगा के निकल जाते हैं। तो मैं इसको डाला ऊपर से और फिर जा रहा हूँ टायर चेंज करवाने। संभाल के जाना होगा क्योंकि टैंक पे लग रहा है, तो टैंक पे लगे तो स्क्रैचेस आ जाएगा। तो आराम से चलते हैं। एंड मेरे को ज़्यादा दूर जाना है नहीं, बस सामने। और यार जर्क में काफ़ी ज़्यादा लगता है नीचे, तो आराम से पार करना पड़ता है। एंड देख रहे हो भाई कितना तकलीफ से लेके जा रहा हूँ, बाइक को भी बचा के एंड टायर को भी लेके जाना है। तो भी चलते हैं गैराज। तो अभी यहाँ पे गैराज में इसको रखते हैं और फिर तो अभी यहाँ पे गैरेज में खुलवाएंगे पीछे वाले चक्का। अभी ये टायर देखो एंड ये वाली लगेगी अभी इस पे। एंड देखो काफ़ी मस्त लग रही है पीछे से। गाइस इसका आवाज़ से सबको प्यार है, जैसे कि मेरे को बहुत ज़्यादा प्यार है। एंड इसका साउंड ना भाई सुन रहे होगे आप लोग, मस्त एकदम। दिल को तसल्ली मिलती है, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा राहत मिलती है दिल को। चलते हैं सेंट्रम और वहाँ जाके मारते हैं बर्नआउट इस पर। एंड इसका बर्नआउट देखते हैं, फर्स्ट से मारूंगा मैं कैसा लगता है। नारर पे तो मैं 2-3 बार मार चुका ऑलरेडी बर्नआउट। एंड इसका बर्नआउट भाई काफ़ी खतरनाक लगेगा मेरे को लग रहा है। यहाँ पे क्या कार है, टेस्ट ड्राइव हो रहा है। एंड यार कहाँ पे मैं बर्नआउट मारूँ एंड कहाँ पे वीडियो बनाऊँ, जगह भी नहीं है। एंड भाई जहाँ भी मारूंगा वहाँ तो पक्का भीड़ लग जाएगी। एंड मेरे को भीड़ ही नहीं लगाना। एंड उस दिन वाला बर्नआउट देखो आप लोग, चेक करो गाइस, यहाँ पे गड्ढा हो गया था। काफ़ी ज़्यादा धूप था और जगह भी सही नहीं था, क्योंकि लाइट में ना जो इसे धुआं आता है ना बर्नआउट में, वो दिखता नहीं है उतना अच्छे से। तो अब इसके लिए थोड़ा डार्क प्लेस चाहिए। तो अभी यहाँ पे देखते हैं डार्क प्लेस। तो यहाँ पे मेरे को लग रहा है अच्छा वीडियो आएगा यार। सो गाइस तो देखो मैं प्रॉपर गियर पहन लिया हूँ एंड DSG का राइडिंग क्लब्स और DSG का जैकेट और शूज़ भी मैं पहना हूँ। तो अभी मारते एक बर्नआउट मस्त सा एकदम।
सो गाइस तो देखो आज का बर्नआउट जीनोसो पे एंड काफ़ी सेक्सी बर्नआउट हुआ एंड अभी देखते हैं कि मैं अंदर से ये जो होता है ना धागा मतलब कि वायर निकल गया। तो अभी जाके टायर को चेंज कराते हैं। अभी और एक छोटा सा बर्नआउट मारते हैं कि फिर उसके बाद तो टायर मेरा लग रहा है ख़त्म हो जाएगा, मतलब कि फट जाएगा। तो एक छोटा सा बर्नआउट मारते हैं। ठीक है ठीक है। तो गाइस अब बस थोड़ा सा टायर बचा है, उसको छोड़ देते हैं क्योंकि है ना फटी है क्या। हाँ चेन को बटा फंस अरे रे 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 निकाल तो कट गया क्या। अरे साला ध्यान नहीं दिया पहले। खोल खोल खोल। अब उसको क्या करना है पता है, अंदर से एमसील लेना होगा, अंदर से मडगाटो में कट गया। इसको ना पीछे कर रहे निकल जाएगा। इसको काट इसको काट इसको काट इसको काट निकल जाएगा। इसको काट आगे पीछे। हाँ वही तो बोले पीछे करने से निकल जाएगा। मैंने एक बार में नहीं कटाई, 2-3 बार घूरा है। एक ही तार निकला है, वही तार तो बार बार घूमते घूमते काटा है उससे। इतना बार घुमा उतना खुलते जा रहा है, ये वाला तार खुलते जा रहा है। तो अभी भाई देखो वायर वायर सब निकल के सब फंस गया पूरा एकदम। और अच्छा हो कि मैं तो भाई ब्लास्ट नहीं किया टायर को वरना मैं तो घर भी नहीं जा पाता। सो गाइस देख सकते हैं ये है लियो शुभम का भी हाल। खूब तो मज़ा आता है इसको बर्नआउट मारने में अभी इसका तार निकल रहा है। और इसका एक्सपीरियंस बता दे भाई। सामने सामने कर सामने कर सामने सामने भाई इसका एक्सपीरियंस बता दे, कैसा लग रहा है, मज़ा आ रहा कि नहीं और मरेगा बर्नआउट नेक्स्ट टाइम आड़ी लेके आना। ये तो बस बचा हुआ नहीं आगे इसको आगे कर दो। ये पीछे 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 बाय मडगाड़ कट गया रे। नंबर प्लेट काटा तो तब से ठीक था कि बोल रहा हूँ यार, बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार। कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत सहना पड़ता है भाई। बर्नआउट मारोगे इतना तो सहना होगा। चाहिए वीडियो कंटेंट कंटेंट हाई बजट कंटेंट टायर गया, टायर का कॉस्ट अलग, मडगाट का कॉस्ट अलग, नंबर प्लेट भी उड़ गया। ले आज हुआ भारी नुकसान लॉस ही लॉस। खत्म, टाटा बाय बाय। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। तो गाइस तो आप लोग वीडियो में देखे होंगे इसका बर्नआउट एंड भाई बर्नआउट से क्या हुआ वो भी आप लोग को वीडियो में देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे शायद टेस्ट ड्राइव होता है। अरे भाई इसका मडगार्ड कट गया, मेरे को टेंशन हो रहा। कोई ना, उसका उपाय तो कुछ कर ही देंगे। तो अभी आराम से ही चलते हैं क्योंकि यार ना सोचो कितना पावर में बाइक घूम रहा था कि भाई नंबर प्लेट तक कट कर दिया। तो अभी कुछ कोई बात नहीं, अब भाई हो गया तो उसको क्या कर सकते हैं। तो गाइस अभी चलते हैं यहाँ पे गैराज और खुलवाते हैं टायर। एंड भाई अभी तो कोई है नहीं, मेरे ख्याल से सारा कोई सब खाने को गया है।
देखो इसका वायर दिख रहा होगा, एंड ये रही नंबर प्लेट जो पूरी कट गई है। ओ भाई काफ़ी ज़्यादा नुकसान। तो अभी हम लोग स्कूटी में जा रहे हैं टायर चेंज करवाने। तो देख सकते हो टायर, और सामने एक टायर जो एकदम ख़त्म हो चुका है, देख सकते हो वायर निकल गया। और अभी हम लोग जा रहे हैं। अरे तो गाइस मैं अभी आ चुका हूँ अपने टायर चेंज करवाने। तो देख सकते हो तो अभी इसको इंस्टॉल करवाते हैं। इस पर आशीष स्प्राइट पिला रहा है और उधर टायर चेंज हो रहा अपना 300 का। तो गाइस अभी इस पे इंजन फ्लश डाल के इंजन को फ्लश कर रहा हूँ। अभी जाके मेरा बाइक का काम हुआ, मतलब कि टायर चेंज हुआ एंड मोबिल भी चेंज हुआ। तो यार बाइक चलाने में तो काफ़ी मज़ा आ रहा है। तो भाई काफ़ी ज़्यादा रात हो गया, मैं आया था 12 बजे ही। तो चलो कोई ना, आज ओ भाई क्या ही मज़ा आ रहा चलाने में। ओ भाई पटाखा। तो अभी जाके इसको आशीष का घर में लगाते हैं, उसके बाद तो उसके भाई स्कूटी से जाएंगे कि यार कुछ खाने, क्योंकि यार ना सुबह से खाया नहीं है कुछ, तो काफ़ी ज़्यादा भूख लग गया है। सो गाइस तो ब्लॉग को ही पे एंड करते हैं और फिर मिलते हैं एक अच्छे कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखना है अपने फैमिली का।